अरे मेरा अंडा नीचे गिर गया, चलो इसे पकड़ता हूँ। अच्छा हुआ तेरा अंडा नीचे गिर गया, वरना मैं तो भूखा ही रह जाता। जब ये एक बार खाना शुरू करता है तो फिर किसी की नहीं सुनता, खाता ही रहता है। अरे ये अंडा तो रुक ही नहीं रहा है यार। कुछ भी कह लो, फ्री का खाना बहुत अच्छा होता है और सबसे बढ़िया होती है ये चटनी, जो कि मुझे तो बहुत पसंद है। अरे रुक जा भाई, हद हो गई यार। यहाँ पर मेरे दोस्तों की कमी महसूस हो रही है। अगर वो यहाँ पर होते तो बहुत मजा आता और हम लोग साथ में खाना खाते। चलो कोई ना। अबे रुक जा मेरी थोन के जैसे। अब ऐसा महसूस हो रहा है कि ये मोटू नहीं आएगा। इसका मतलब हुआ कि ये सारा खाना मुझे ही फिनिश करना पड़ेगा। अरे तो क्या हुआ, खाना मोटू ने बनाया, पर खा तो मैं ही रहा हूँ ना। इतनी भूख लग रही है, कुछ खाने को मिल जाता तो अच्छा होता। अरे इतनी जल्दी मिल भी गया। अंडे ने इतना भगाया और फिर भी हाथ नहीं लगा।